अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। तो यहाँ हिजरा फातिमा खेल रही हैं। इनको आज बहुत नज़ला हो रहा है, इस वजह से इनकी हालत थोड़ी डाउन हो रही है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कोल्ड का होम रेमेडी, जिससे बच्चे बहुत जल्दी रिकवर हो जाते हैं। जब भी हिजरा फातिमा को नज़ला होता है तो इनकी आईज से भी बहुत आंसू आते हैं, बहुत रहनियाँ, नोज़ भी नहीं हो जाती है, आँखों से भी बहुत पानी आता है। तो जब भी इनको नज़ला होता है इनकी आईज़ बहुत रेड हो जाती हैं। तो अभी मैं फ़िलहाल डॉक्टर को भी दिखा के आई हूँ, लेकिन इनकी होम रेमेडीज़ भी मैं बताऊँगी आपको मैं इनको क्या दे रही हूँ। तो यहाँ हम ऐड करते हैं कुछ तेल। ये सरसों का तेल है। इसको थोड़ा गर्म होने के लिए रखेंगे। यहाँ हमारा तेल गर्म हो चुका है। हम इसमें ऐड करेंगे कुछ लहसुन, जो कि हमने यहाँ बना के रखे हुए हैं। तो अब हम इसको थोड़ा मिक्स होने देंगे। थोड़ा अच्छी तरह इसको हिलाते रहेंगे। तो यहाँ अब ये थोड़ा सा सॉटे हो जाए ज़रा लहसुन, फिर हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे थोड़ी सी। अब यहाँ हमने एक चुटकी अजवाइन ऐड की है। अजवाइन बहुत फ़ायदेमंद है बच्चों के लिए। अभी ये बनाकर मैं आपको लगाना भी बताऊंगी कि किस तरह से बच्चों के सीने पर, नेक पर लगाया जाता है, इसको किस तरह से मसाज किया जाता है बच्चों के। फिर हम इसको छान लेंगे। इसको करने के बाद हम इसको छान लेंगे। तो यहाँ हमारा तेल तैयार है। तो यहाँ हम इस तेल को छान लेंगे। हमें बिल्कुल थोड़ा सा तेल चाहिए, क्योंकि हम इसको रोज़ाना फ्रेश बनाएंगे। इसको बच्चों को रात में सोते वक्त हमें ये लगाना है। इसको थोड़ा निकलने देंगे तेल को अच्छी तरह। ये बहुत है, इतना सा बच्चों के लिए बहुत होता है। इससे बच्चों को आराम से रात में सुकून की नींद आती है बिल्कुल। चलें जी, यहाँ पे ये तेल हमारा हो चुका है। हम इस तरह करके तेल लेंगे, अपने दोनों हाथों पे लगाएंगे और यहाँ हम इनके सीने पर मसाज करेंगे। इस तरह करके हम लगा देंगे ताकि इनको रात को सुकून की नींद आए। इस तरह करके हम थोड़ा सा मसाज करेंगे, थोड़ा सा नाक पर भी लगाएंगे। तो अब हम इनको पीछे कर देंगे। अब हम लगाएंगे थोड़ा सा तेल बैक की तरफ। अब यहाँ हम थोड़ा सा तेल और ले लेंगे और हम यहाँ लगाएंगे इनके। इस तरह लगाना है हमें, इस तरह मसाज करना है, इस तरह करके दोनों तरफ ना, ताकि इसको कंफर्टेबल फील हो और रात को अच्छी सुकून की नींद आए। इससे बच्चा रात भर कंफर्टेबल सोएगा, आपको तंग भी नहीं करेगा। हिजरा फातिमा फुल हैप्पी मूड में चल रही हैं अभी। हिजरा फातिमा खुश हो गई तेल लगवा के हैप्पी मूड हो गया इनका। तो यहाँ वीडियो का एंड करते हैं। वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे आप लोगों की बहुत ज़रूरत है। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और आगे भी लोगों को सब्सक्राइब करने का बोलें। देखिए हिजरा फातिमा की कंडीशन अभी
कुछ इस तरह से चल रही है। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।